और वहीं आपको बता दें कि जहरीला कफ सिरप पीने से मंगलवार को छिंदवाड़ा के 2 और बच्चों की मौत हो गई। 3 साल के वेदांत काकुड़िया और 2 साल की जायुषा यदुवंशी ने अस्पताल में इलाज के दौरान दम तोड़ दिया। इसके साथ ही मध्य प्रदेश में कुल मृत बच्चों का जो आंकड़ा है वो 19 पहुंच चुका है। उधर मध्य प्रदेश और राजस्थान में कफ सिरप से बच्चों की मौतों को लेकर सुप्रीम कोर्ट में जनहित याचिका दायर की गई है। इसमें मामले की जांच सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जज की अध्यक्षता वाले राष्ट्रीय न्यायिक आयोग या सीबीआई के जरिए गठित एक्सपर्ट कमेटी से कराने की मांग की गई है। इसके साथ ही मध्य प्रदेश में कुल मृत बच्चों का जो आंकड़ा है अब 19 पहुंच चुका है। वहीं छिंदवाड़ा में अब तक 17 बच्चों की मौत हो चुकी है। आपको बता दें कि मध्य प्रदेश सरकार के उप मुख्यमंत्री एवं स्वास्थ्य मंत्री राजेंद्र शुक्ला नागपुर पहुंचे। कफ सिरप से पीड़ित बच्चों से और उनके परिजनों से अस्पताल में उन्होंने मुलाकात की। डॉक्टर की टीम से भी उन्होंने चर्चा की और बेहतर से बेहतर इलाज के निर्देश भी दिए। तो देखिए, मध्य प्रदेश और राजस्थान में कफ सिरप से हुई बच्चों की मौत के बाद केंद्र सरकार ने कड़ा रुख अख्तियार किया है। इसके बाद जम्मू में भी स्वास्थ्य विभाग ने अपनी ओर से निर्देश दिए हैं, लेकिन जम्मू में ऐसा कोई मामला सामने निकल कर नहीं आया है। तो वहीं डायरेक्टर हेल्थ का कहना है कि हमने अपने विभाग में सभी सीएमओ और स्वास्थ्य से जुड़े हुए डॉक्टर को ये भी हिदायत दी है कि इस कफ सिरप का इस्तेमाल ना करें और इसे सील कर दें। तो वो हर जगह जा रहे हैं और विजिट कर रहे हैं, कहीं ऐसा इस बैच की कोई मेडिसिन पड़ी तो नहीं कफ सिरप की। मगर जो हमारी तरफ से एज ए हेल्थ का डायरेक्टर होने के नाते और इसके अलावा जो मेरे मेडिकल ऑफिसर्स होते हैं फील्ड में या सीएमओज या एमएसएज हैं, सभी को हमने बहुत देर पहले उनको एक क्लियर इंस्ट्रक्शन दी कि इस बैच का अगर कहीं भी कोई मेडिसिन हो तो उसको प्लीज़ सील कर दें वहाँ पे। तो एज सच हमारे पास ऐसा कोई इंसिडेंस नहीं आया कि इस दवाई की वजह से किसी को कोई कॉम्प्लिकेशन हुई, और ना ही हमने ऐसा कोई यहाँ पे दवाई देखी है जम्मू में। तो ऐसा कोई बैच इसका यहाँ पे जम्मू में कोई एट प्रेजेंट अवेलेबल नहीं है। और वहीं ड्रग कंट्रोल विभाग के लोग भी औचक दौरे कर रहे हैं। जम्मू कश्मीर में ऐसा कोई मामला अभी तक सामने नहीं आया है, फिर भी स्वास्थ्य विभाग अपने तौर पर मामले पर निगरानी रखे हुए है। मध्य प्रदेश और राजस्थान में हुई कफ सिरप से मौतों के बाद केंद्र सरकार ने सख्त रुख अख्तियार किया है और उसके बाद अब राज्यों को भी अलर्ट जारी कर दिया गया है। लेकिन जिस प्रकार से जम्मू संभाग की बात करें तो यहाँ स्वास्थ्य विभाग की तरफ से भी कड़े निर्देश जारी कर दिए गए हैं और साफ तौर पर कहा है कि इस बैच के कफ सिरप को सीज कर दिया जाए। और वहीं फिलहाल जम्मू से ऐसा कोई मामला सामने नहीं आया है, लेकिन जिस प्रकार से मौतें हुई हैं उसके बाद ये निर्देश दिए जा रहे हैं कि अपने तौर पर इस कफ सिरप को इस्तेमाल ना करें। रविंद्र कुमार श्रीवास्तव, लाइव टाइम्स, जम्मू। और वहीं जहरीले कफ सिरप को लेकर मध्य प्रदेश से गुजरात से तमिलनाडु तक जांच और कार्रवाई का सिलसिला लगातार जारी है। गुजरात में 2 कंपनियों के सिरप में जहरीला पदार्थ पाया गया है। 2 नमूने नॉन क्वालिटी स्टैंडर्ड के मिले हैं। तो वहीं सिरप में डाइथिलीन ग्लाइकॉल की उच्च मात्रा का पता चला है। मध्य प्रदेश में जहरीले सिरप कांड के बाद गुजरात में कफ सिरप की जांच की गई है और इस जांच में शेप फार्मा के रिलीफ सिरप में जहरीला पदार्थ पाया गया। सिरप में डाइथिलीन ग्लाइकॉल की मात्रा 0.616% पाई गई। इसी के साथ ही रेस्पीफ्रेश TR सिरप भी खतरनाक पाया गया है। इसमें डाइथिलीन ग्लाइकॉल की जो मात्रा है वो 1.342% पाई गई है। दोनों कंपनियों को उत्पादन बंद करने के निर्देश दिए गए हैं। बाजार में सप्लाई की गई दवा को वापस लेने के भी निर्देश दे दिए गए हैं। 14 नमूने जांच के लिए मध्य प्रदेश भेजे गए हैं, तो वहीं 13 अन्य नमूने भी